वाओ, इट्स रेनिंग अगेन। ओह देखो, बिल्ली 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 बिल्ली। माओ बिल्ली भी घूम रही है, देखा? बारिश में मज़ा ले रही है। हाँ, बारिश कह दो, अमृत वर्षा। वाह, व्हाट अ लवली मौसम, मस्त। ऐसे मौसम रखना गुरुजी। बहुत गर्मी हो रही थी ना कितने दिनों से। घूमो आज मेरे साथ। अभी मैं अकेली हूँ, इसलिए मुझे सेल्फी रिकॉर्ड करनी पड़ रही है। आनंद। वाह, कितना सुंदर फ्लावर है। अरे गुरुजी, रेन हो रही है, अमृत वर्षा हो रही है, स्नोफॉल कर दो यार यहाँ पे। मनाली में देखो कितनी स्नोफॉल हो रही है, यहाँ भी कर दो ना गुरुजी। वैसे तो स्नोफॉल देखी है, पर मैंने कभी स्नोफॉल होते हुए नहीं देखी लाइव। चलो चलो, रखती हूँ अब। सब कहेंगे जब बारिश आती है उतर जाती है नीचे। बाय बाय, जय गुरु जी, लव यू महाराज जी।